तो कल इज सपोज टू बी सबसे ज़्यादा भयंकर स्नो स्टॉर्म अभी तक का बॉस्टन में। जो लास्ट टाइम हुआ था इट वाज अराउंड 4 इंचेस ऑफ स्नो, और अभी जो होने वाला है कल इट इज़ एक्सपेक्टेड टू बी अराउंड 12 to 18 इंचेस ऑफ स्नो, विच इज़ टू मच एंड आई हैव टू गो आउट टुमारो। तो अभी जस्ट स्टार्ट हो गई है बिकॉज पूरी रात होगी, फिर कल होगा। आई जस्ट गिव यू ग्लिम्स अभी कैसा है। सो अभी बस थोड़ा थोड़ा स्टार्ट हुआ था। एज यू कैन सी पैटी ऑलरेडी पूरा भर चुका है। The roads are covered. It's just the night. देखते हैं, फिर सुबह देखते हैं क्या हालत होगी रोड्स की, स्ट्रीट्स की। I'll show you tomorrow how it is. Till then, good night. Take care. Swear I won't forget this, why do I regret this? In my mind reckless, thoughts are feeling endless. Sitting up I'm breathless, anxiety's infectious. I feel so defenseless, betrayed and embarrassed. I hate being open, I hate being broken. I feel like an ocean filled up. जैसे कि आप लोग देख रहे हैं सुबह हो चुके हैं। It's storm, it's literally storm. It's coming on face and everything. I don't know how it will work and I'm out today. पता नहीं कैसे होगा। यार ये लोग आज वेरी हाई लाइकली प्रोबेबिलिटी कि आज ये लोग पुल ओवर करें। साला क्या कर रहे हो बाहर का? आज हम लोगों ने चैलेंज लिया था कि लेट इट वॉट एवर बी द वेदर इज, कैसा भी है हम लोग को जो काम करना है करेंगे। तो मैं और गैरी भाई निकल चुके हैं अपने पूरे दिन के कामों के लिए। लेट्स सी हाउ इट इज़। एक एडवेंचर सॉर्ट ऑफ होगा बट रिस्क भी है, बट वी आर विलिंग टू टेक इट। विल टेक यू थ्रू द जर्नी, कैसा पूरे दिन का काम ना क्या है। मैं खा चला चला और बढ़ता गया, तुम्हारी राह में साथ सांस लेता गया। हम लोग फ्यूल पंप पे रुके हैं क्योंकि गाड़ी में फ्यूल कम है, तो थोड़ा फ्यूल भराना है। इट्स स्टिल स्नोइंग लाइक एनीथिंग एवरीवेयर, इट्स जस्ट स्नो एंड स्नो। तो अभी फ्यूल भरवाएंगे और फिर आगे का काम करेंगे। यहाँ पे आप अपना कार्ड डालो, यू पुट द कार्ड हेयर, बोलता प्लीज रिमूव कार्ड हटा लो, ट्रांसफर। देन दिस यू हैव टू एंटर योर जिप कोड विच इज जिप कोड एंटर किया, ओके किया, इट्स अप्रूव्ड। देन यहाँ से ये उठाओ, यहाँ से सेलेक्ट करो कौन सा चाहिए, देन यू हैव टू ओपन दिस, यहाँ पे उठाओ एंड देन यू हिट दिस थिंग, इसको लगा दो एंड इट स्टार्टेड रिफ्यूलिंग। सो जैसे सिंपल जैसे ही वो हो जाएगा अपने आप, वो कट हो जाएगा, आप उसको उठा के दोबारा रख दें, यार ऑल सेट। तो यहाँ पे इट्स ऑल सेल्फ, कुछ ज़रूरत नहीं पड़ती किसी की। हाँ भाई, क्या हाल है? घर से बाहर निकल लो, घर में बैठ के क्या करोगे? बाहर आओ, मज़े लो दुनिया के, मौसम के, नज़ारों के। घर में बैठ के दे अंजाम दे, कुछ नाम दे इस गीत को पहचान। क्लीनिंग कार्स इन विंटर, ये पूरा जम गया है तो इसको पूरा हटाना पड़ेगा। नाउ द विंडशील्ड इज क्लीन एंड इट्स इतना जितना इफेक्टिवली हो रहा है उतना इफेक्टिवली कैप्चर नहीं हो पा रहा बिकॉज एज यूजुअल गैरी भाई कुछ करते हुए। हमारे यहाँ गाड़ी फंस गई है, हम लोग पूरी कोशिश कर रहे हैं उसको निकालने की, और ये पीछे तो निकल गई है। ये लोग नहीं देंगे क्या अंकल कैन में? या वो तो देंगे। तो बस यहीं से रोड क्लियर है, इस पे मत चढ़वाओ। रोड चल सकते हैं प्यार से। हमारी गाड़ियाँ फंस गई है, 2 गाड़ियाँ हमारे पास अभी। ये हम अभी रेस्क्यू टीम, हम अंकल को बचाने आए हैं, और दूसरी हमारी वो गाड़ी जो कि अभी सक्सेसफुली निकाल दी गई है। बट अभी अभी हमें गैस भरवाना है इसलिए, और वहाँ पे बहुत ज़्यादा स्नो है तो इसलिए वहाँ वो जा नहीं रही है, वो फंस जा रही है गाड़ी। कोई भी बड़ी गाड़ी नहीं है हमारी, तो हमने बोला कि हमें डब्बे में दे दो, हम यहाँ भर लें, बट वो भी पॉसिबल नहीं हो पा रहा है। शायद हमारे यहाँ गाड़ी, इट्स वेरी कोल्ड
ड्राइव, बट वहाँ यू कैन नॉट ड्राइव। वो देखो वो अभी पूरा भाई ट्राई कर रहा है, बट आई डोंट नो क्या ही ट्राई करेगा। ओ मेरी हीर हो ना खफा, ओ मेरी हीर चल ना रुला ना कर आफरा, लबरेज करना बिजा दिल मेरा गुवारा दिल में लगाती थी, बट उसका जो मुंह है वो इस साइड है, सो वी हैव टू गो दैट साइड। एंड इज ट्राइंग अभी टू गेट इट दैट साइड। फिर हम लोग फ्यूल भरवा के विल टेक इट आउट। इट्स बैड, इट्स वेरी बैड कंडीशन इन स्नो, बहुत बुरा हाल है। अब मैं जा रहा हूँ रिफ्यूल करने। सो अभी हम लोग ने अंकल को रेस्क्यू कर लिया है और अब हम लोग जा रहे हैं। तो पता नहीं क्या ही है प्लान आगे का, डोंट नो, बस चल रहे हैं अभी। फ़िलहाल तो ये है कि सेफली पहुँच जाएँ। इट्स स्टिल अ लॉट ऑफ स्नो, द कार इज किडिंग, चल नहीं रही है। फीकी फीकी जिंदगानी भरे थे तू फागल लगे रंग सारे प्राण मेरे, अंधियारी कारी रातें कर दे तू भूलन लगी उजियारी जान मेरे प्राण मेरे। आगाज कर उन्वान दे, अंजाम दे, कुछ नाम दे, इस गीत को पहचान। खाम खा चला और बढ़ता गया, तुम्हारी राह में साथ सांस लेता गया। This is crazy as storm. Even if you are stepping out for a minute and you get in, you're done. This is what you look like. So अभी हम लोग आ गए अंकल के घर। अब हम लोग घर के अंदर जा रहे हैं। तो कैरी चला गया है, अंकल पहुंच गए, मैं जा रहा हूँ। I'll just show you कैसे। जैसे कोयल गुनगुनाते हुए तुम तारे टिमटिमाते, वैसे अंगना में तुम आए, सारी कायनात मुस्कुराए, कायनात मुस्कुराए, सारी कायनात मुस्कुराए, कायनात मुस्कुराए, मैं खा भाई लोग क्या कर रहे हो? बढ़ता गया, तुम्हारी राह में साथ सांस लेता गया। हो गया, इतना ठंड तो नहीं सोचा। Right, it was right prediction. It's almost 18 inches of snow यार। कैसे कैसे जा रहे हैं। हाँ क्या हुआ? So it's like, so पैर के घुटनों तक you have बर्फ है जहाँ आप चल रहे हो। When you have इतना ज़्यादा स्नो तो यही होता है जो पहली टाइम स्नो देखते हैं। तो इट्स मतलब जस्ट कांट इवन इमेजिन कितना हो रहा है। कैन नॉट बी कैप्चर्ड ऑनेस्टली। वो हमारी गाड़ियाँ क्या हालत होगी, अभी दोबारा आधा घंटा लगेगा उसको ठीक करने में। सो इट्स लिटरली लाइक हिल ऑफ स्नो। तो लोग ऐसे साफ करते हैं तो वहाँ डालते हैं पूरा, तो इट्स लाइक दैट।